हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल साइंस ऑलवेज पॉजिटिव में, जिसके अंदर अपन चर्चा करते हैं विज्ञान के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि 6th क्लास से लेके 10th क्लास तक जिनका सिलेबस होता है, जो काफ़ी सारे एग्ज़ामों में पूछे जाते हैं, जैसे कि एनटीपीसी रेलवे, सीटेट, आरपीएससी, रेट, एसएससी, एफसीआई, वो सभी एग्ज़ाम जिनके अंदर 6th क्लास से 10th क्लास तक के साइंस के क्वेश्चन आते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो काफ़ी बार एग्ज़ामों में पूछे जाते हैं, तो इनके ऊपर अपन चर्चा करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, संकटापन स्पीसीज का रिकॉर्ड रखा जाता है। तो सबसे पहले तो अपन को जानना जरूरी होगा संकटापन स्पीसीज कौन सी स्पीसीज होती हैं। वो स्पीसीज या वो जातियां जो विलुप्त होने की कगार पर हैं, यानी कि या तो बहुत कम मात्रा में बची हैं या फिर वो समाप्त हो चुकी हैं, तो उनको किस रिकॉर्ड में रखा जाता है, किस बुक के अंदर लिखा जाता है, ये क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है इसका, ऑप्शन ए लिम्का बुक, बी रेड डेटा बुक, सी गिनीज बुक, डी फोर्ब्स मैगजीन। तो सही इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर होगा रेड डेटा बुक। जो संकटापन स्पीसीज हैं यानी ख़त्म होने की कगार पर हैं, उनको रेड डेटा बुक के अंदर लिखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है, ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा भी गया है, क्योंकि कुछ इजी क्वेश्चन भी आते हैं, कुछ टफ क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में, दोनों तरीके की टाइप। तो क्वेश्चन नंबर 2 है, कोशिका की खोज किसने की थी? तो ये तो आप सभी लोगों को कम से कम आना चाहिए। ऑप्शन की तरफ चलते हैं। ऑप्शन ए है रॉबर्ट हुक, बी है रॉबर्ट ब्राउन, सी है विलियम हार्वे, डी है लुई पास्चर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ए रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज सर्वप्रथम की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 है, बाघों के संरक्षण हेतु चलाई गई योजना है। जो बाघ होते हैं उनके संरक्षण यानी उनको बचाने के लिए जो योजना चलाई गई है, उसका क्या नाम है? ए बाघ रिजर्व, बी प्रोजेक्ट टाइगर, सी टाइगर प्रोजेक्ट, डी टाइगर रिजर्व। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी प्रोजेक्ट टाइगर। इस प्रोजेक्ट टाइगर के द्वारा बाघों को बचाने की अभियान चलाया हुआ है गवर्नमेंट की तरफ से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ चलते हैं। मुर्गी का अंडा किस प्रकार की कोशिका है? जो मुर्गी का अंडा होता है वो किस प्रकार की कोशिका के अंदर आता है? ऑप्शन ए है एक कोशिकीय, बी द्विकोशिका, सी बहुकोशिका, या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? मुर्गी का अंडा एक कोशिकीय होता है, एक कोशिका के अंदर आता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, मनुष्य के रक्त में पाई जाने वाली श्वेत रक्त कणिकाएं होती हैं। श्वेत रक्त कणिकाएं, मनुष्य के रक्त में 2 प्रकार की कणिकाएं पाई जाती हैं, रेड ब्लड सेल्स और वाइट ब्लड सेल्स, यानी कि लाल रक्त कणिकाएं, श्वेत रक्त कणिकाएं, और भी काफ़ी सारी चीज़ें पाई जाती हैं, प्लाज्मा, हीमोग्लोबिन। इसमें कणिकाओं की बात कर रहा है कि मनुष्य के रक्त में पाई जाने वाली श्वेत रक्त कणिकाएं यानी कि वाइट ब्लड सेल्स होती हैं। एक कोशिकीय, बी द्विकोशिकीय, सी बहुकोशिकीय, डी नन इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर होगा एक कोशिकीय। ये भी एक कोशिकीय होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ चलते हैं। आकार में सबसे छोटी कोशिका होती है। आकार में सबसे छोटी कोशिका किसकी होती है? ऑप्शन ए है पादप कोशिका होती है, बी रक्त कोशिका होती है, सी जीवाणु कोशिका होती है, डी अंडाणु कोशिका होती है। तो सबसे छोटी कोशिका किसकी होती है फ्रेंड्स? क्या इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। तो इसके बारे में आपको जानना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जीवाणु कोशिका होती है वो सबसे छोटी कोशिका होती है और इसका आकार होता है वो 0.1 से लेकर 0.5 माइक्रोमीटर के अंदर होता है, यानी कि उसकी साइज है वो 0.1 से 0.5 माइक्रोमीटर तक हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ चलते हैं।
सबसे बड़ी कोशिका होती है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफ़ी बार एग्जाम में आया हुआ है कि सबसे बड़ी कोशिका है वो किसकी होती है? ऑप्शन ए है अमीबा, बी पैरामीशियम, सी शुतुरमुर्ग का अंडा, डी लार्वा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर है शुतुरमुर्ग का अंडा, जो कि सबसे बड़ी कोशिका होती है। शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका, राइट आंसर ऑप्शन सी। इसकी साइज के ऊपर अपन बात करें तो ये 170 mm से इंटू 130 mm इसकी साइज होती है। 170 mm इंटू 130 mm काफ़ी बड़ी कोशिका है ये, इसीलिए शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ी कोशिका माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ चलते हैं। मुर्गी के अंडे में स्थित सफ़ेद भाग क्या कहलाता है? मुर्गी के अंडे में आपने देखा होगा, मुर्गी का अंडा होता है, एक तो उसके ऊपर वाइट कलर का आवरण होता है सबसे बाहरी, उसकी बात नहीं कर रहे हैं, वो तो कैल्शियम का कवच होता है, उसको वो कैल्शियम का कवच होता है जो सबसे बाहर होता है, थोड़ा हार्ड होता है वो। उसके अंदर वाला सफ़ेद भाग क्या कहलाता है? उसके अंदर वाले की बात कर रहे हैं अपन। तो ए एल्बुमिन, बी यॉक, सी कवच, डी प्रोटीन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन ए। सफ़ेद भाग है वो एल्बुमिन होता है, जो बाहर वाला आवरण है वो तो कैल्शियम का कार्बोनेट का कवच पाया जाता है, उसके अंदर वाला एल्बुमिन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ चलते हैं। एल्बुमिन उबालने पर परिवर्तित होता है। जब अंडे को अपन गर्म पानी में उबालते हैं, गर्म पानी में गर्म करके डाल के कुछ टाइम तक गर्म करते हैं तो उसके अंदर एल्बुमिन पाया जाता है। उसी की बात कर रहे हैं कि अंडे के अंदर उपस्थित एल्बुमिन पानी में उबालने पर परिवर्तित होता है। ए गैस में, बी द्रव में, सी ठोस में, डी नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ठोस में। एल्बुमिन आप जान ही गए होंगे कि जो वाइट कलर का अंदर लिक्विड होता है, वो लिक्विड होता है पहले, लेकिन जब उसको अपन पानी में उबालते हैं तो वो सॉलिड में चेंज हो जाता है। अब ये कुछ प्रकृति के चीज़ें हैं जो प्रकृति में अपने पाई जाती हैं, जो कुछ चीज़ों को तो गर्म करने पर सॉलिड में चेंज होती हैं और कुछ चीज़ें गर्म करने पर लिक्विड में चेंज होती हैं। तो ये गर्म करने पर सॉलिड में चेंज होता है, एल्बुमिन उबालने पर ठोस में परिवर्तित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ चलते हैं। मुर्गी के अंडे में स्थित पीला भाग क्या कहलाता है? मुर्गी के अंडे की अपन बात कर रहे हैं, जस्ट एक क्वेश्चन पहले भी अपन ने बात की थी कि सफ़ेद वाला भाग एल्बुमिन कहलाता है, पीला वाला भाग सबसे ऊपर वाइट आवरण पाया जाता है, कवच पाया जाता है, उसके बाद में एल्बुमिन उपस्थित होता है, वो भी वाइट कलर का होता है। उसके बाद में जो मिड में प्रेजेंट होता है एक येलो कलर का पीले रंग का भाग होता है, वो क्या कहलाता है? तो वो ए यॉक, बी एल्बुमिन, सी वसा, डी भ्रूण। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन ए यॉक कहलाता है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ चलते हैं। समान कोशिका का वह समूह जो विशिष्ट कार्य के लिए जाना जाता है। समान कोशिका का वह समूह जो किसी विशिष्ट कार्य के लिए, यानी कि कोई एक विशिष्ट कार्य को वो करते हैं, उसके लिए जाने जाते हैं। ए पेशियाँ कहलाता है, बी प्लाज्मा, सी ए एंड बी यानी कि पेशियाँ और प्लाज्मा दोनों, डी उत्तक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। समान कोशिका का वह समूह जो कोई विशिष्ट कार्य के लिए जाना जाता है वो उत्तक कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12। केंद्रक में उपस्थित धागे के समान सूक्ष्म संरचना क्या कहलाती है? केंद्रक होता है, उसमें उपस्थित धागे के समान सूक्ष्म संरचना क्या कहलाती है? ए क्रोमोसोम, बी गुणसूत्र, सी ए एंड बी दोनों, डी जीन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्रोमोसोम भी कहलाती हैं और गुणसूत्र भी कहलाती हैं, तो इसका ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 है सजीवों की आनुवांशिक इकाई है। सजीवों की आनुवांशिक इकाई है। ऑप्शन ए जीन, बी क्रोमोसोम, सी गुणसूत्र, डी कोशिका। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? सजीवों की आनुवांशिक इकाई है ऑप्शन ए जीन।
काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये काफ़ी बार एग्जाम में आया हुआ है। इसका आंसर गुणसूत्र नहीं होता है, ये आप काफ़ी ध्यान रखिएगा। गुणसूत्र या क्रोमोसोम इसका आंसर नहीं होगा, काफ़ी बार एग्जाम में आया गया है। जीन ही इसका राइट आंसर माना गया है, गुणसूत्र नहीं माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ चलते हैं। सजीव कोशिका के समग्र संघटक को किस नाम से जाना जाता है? सजीव की कोशिका होती है, उसके समग्र संघटक को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए है जीवद्रव्य, बी प्रोटोप्लाज्म, सी ए एंड बी यानी कि जीवद्रव्य और प्रोटोप्लाज्म दोनों, डी क्रोमोसोम। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन सी, यानी कि जीवद्रव्य के नाम से भी जाना जाता है और प्रोटोप्लाज्म के नाम से भी जाना जाता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ चलते हैं। वे कोशिकाएं जिनमें केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित होती है, वे कोशिकाएं जिनमें केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित होती है, कौन सी कोशिकाएं कहलाती हैं? ऑप्शन ए यूकेरियोटिक कोशिका, बी उत्तक कोशिका, सी प्रोकैरियोटिक कोशिका, डी सभी यानी कि यूकेरियोटिक, उत्तक, प्रोकैरियोटिक सभी कोशिका। इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन सी, वे कोशिका जिनमें केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित होती है प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं कहलाती हैं। तो इसका एग्जाम्पल क्या होगा? इसका एग्जाम्पल होगा जीवाणु, नीलहरित शैवाल, जो कि प्रोकैरियोटिक कोशिका पाई जाती है इनके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16। झिल्ली युक्त सुसंगठित केंद्रक पाया जाता है, झिल्ली युक्त सुसंगठित केंद्रक पाया जाता है, यूकेरियोटिक कोशिका, बी प्रोकैरियोटिक कोशिका, सी जीवाणु, डी नीलहरित शैवाल। तो इससे जस्ट पहले वाला क्वेश्चन था, उसका आंसर क्या था? प्रोकैरियोटिक कोशिका, झिल्ली नहीं पाई जाती। तो उसमें आप देखा होगा तो उससे आपको दो चीज़ें पता चल गई, प्रोकैरियोटिक कोशिका, जीवाणु, नीलहरित शैवाल। मैंने उसमें बताया कि इसके एग्जाम्पल हैं, तो ये तो होंगे नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? यूकेरियोटिक कोशिका। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, झिल्ली युक्त सुसंगठित केंद्रक पाया जाता है यूकेरियोटिक कोशिकाओं में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 क्वेश्चन है, पत्तियों का हरा रंग किस वर्णक के कारण होता है? पत्तियों का हरा रंग किस वर्णक के कारण होता है? ए पर्णहरित, बी प्रकाश संश्लेषण, सी क्लोरोप्लास्ट, डी नन यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन सी, पत्तियों का क्लोरोप्लास्ट के कारण हरा रंग होता है। जिन पादपों की पत्तियां हरे रंग की पाई जाती हैं उनमें क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है, और जिन पादपों की पत्तियों में यानी कि जिन पादपों में क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता उनकी पत्तियां आप देखा होगा काफ़ी में भूरे कलर की होती हैं, रेड कलर की होती हैं। तो वो क्लोरोप्लास्ट की एब्सेंस के कारण होती हैं, उनमें दूसरा वर्णक पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 है, प्लास्टिड पाए जाते हैं पादप कोशिका में, जंतु कोशिका में, मृत कोशी जीवाणु में या परजीवी में? तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन ए, पादप कोशिका में। प्लास्टिड की संरचना है वो पादप कोशिका के अंदर पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 है, पादप कोशिका में रिक्तिकाओं की संख्या होती है। तो अपन कोशिकाओं को दो तरीके से बांटते हैं, एक पादप कोशिका, एक जंतु कोशिका। तो बात कर रहे हैं अपन पादप कोशिका में। पादप कोशिका में रिक्तिकाओं की संख्या होती है, कितनी होती है? ऑप्शन ए है 1, बी 2, सी 3, डी 4। इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। पादप कोशिका में रिक्तिकाओं की संख्या 1 होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, शुक्राणुओं का निर्माण होता है। ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, शुक्राणुओं लिख दिया, ये होता है शुक्राणुओं का निर्माण होता है। क्वेश्चन नंबर 20 है, ए वृषण में, बी अंडाशय में, सी स्त्री केशर में, डी गर्भाशय में। तो शुक्राणुओं का निर्माण किस में होता है फ्रेंड्स? राइट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन ए, वृषण में। बाकी ये रॉन्ग है तीनों, क्योंकि ये आपको पता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो गया वृषण में। बाकी आपको पता है अंडाशय,
स्त्री केसर, गर्भाशय, ये तीनों चीज़ें स्त्री के अंदर पाई जाती हैं, फीमेल के और सेक्स ऑर्गन के अंदर पाए जाते हैं। तो इसलिए शुक्राणु होता है जो मेल सेक्स ऑर्गन के अंदर बनेगा। तो मेल सेक्स ऑर्गन के अंदर क्या आ रहा है? वृषण आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ चलते हैं। 21 है, शरीर के बाहर हुआ कृत्रिम निषेचन कहलाता है। शरीर के बाहर हुआ कृत्रिम निषेचन कहलाता है। ए इन विट्रो निषेचन, बी बाह्य निषेचन, सी आंतरिक निषेचन, डी लैंगिक जनन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? शरीर के बाहर हुआ कृत्रिम निषेचन ए इन विट्रो निषेचन, IVF। इन विट्रो निषेचन को और दूसरे नाम से जानते हैं IVF के नाम से। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, वे जंतु जो सीधे ही शिशु को जन्म देते हैं, वे जंतु जो सीधे ही शिशु को जन्म देते हैं क्या कहलाते हैं? ए अंडप्रजक, बी जरायुज, सी ए एंड बी दोनों, यानी कि अंडप्रजक भी कहलाते हैं और जरायुज भी कहलाते हैं, सी और डी है नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? वे जंतु जो सीधे ही शिशु को जन्म देते हैं वे जरायुज कहलाते हैं। राइट आंसर होगा इसका बी। और अंडप्रजक कौन से कहलाते हैं? वे जंतु जो सीधे ही शिशु को जन्म ना देकर अंडे को जन्म देते हैं। तो अंडा कौन देती है? मुर्गी देती है। जैसे एग्जाम्पल में मुर्गी अंडा देती है, छिपकली अंडा देती है। तो ये तो होंगे अंडप्रजक। और जरायुज में कौन से आएंगे? मनुष्य जाति है, ये जरायुज में है क्योंकि ये सीधे शिशु को जन्म देती है। गाय है, भैंस है, बिल्ली है, ये सारे जानवर हैं जो कि सीधे शिशु को जन्म देते हैं, ये जरायुज के अंदर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, ये भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्ज़ाम में पूछा गया है और काफ़ी छोटी क्लास से ही आ जाता है। 7th 8th में भी काफ़ी बार आया है एक क्वेश्चन, 7th 8th में आ जाता है टॉपिक में। क्वेश्चन नंबर 23 है, क्लोन किए जाने वाला प्रथम स्तनधारी जीव था। क्लोन किया जाने वाला प्रथम स्तनधारी जीव था। फिनडोरसेट भेड़, बी डॉली भेड़, सी स्कॉटिश ब्लैक फेस, डी ईवा भेड़। तो इससे आपको ऑप्शन देख के तो पता चलता है कि क्लोन जो किया हुआ था वो सबसे पहले कोई भेड़ थी, क्योंकि ज़्यादातर भेड़ ऑप्शन में आ रहा है। तो इसका आंसर भेड़ में से ही होगा, लेकिन फिनडोरसेट भेड़ होगा, डॉली भेड़ होगा, स्कॉटिश ब्लैक फेस होगा या ईवा होगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, डॉली भेड़। जो सर्वप्रथम क्लोन किया गया था वो डॉली भेड़ थी। इसके बारे में अपन चर्चा करते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। जो डॉली भेड़ है उसका जन्म हुआ था 5 जुलाई 1996। 5 जुलाई 1996 को फर्स्ट क्लोन की हुई डॉली भेड़ का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 24, मादा जनन अंग नहीं है। मादा जनन अंग नहीं है। ए अंडाशय, बी अंडवाहिनी, सी गर्भाशय, डी वृषण। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? मादा जनन अंग नहीं है, डी वृषण। क्योंकि शुक्राणुओं का निर्माण, नेक्स्ट कुछ क्वेश्चन पहले ही आया था, शुक्राणुओं का निर्माण होता है वृषण में। तो वृषण तो हो गए मेल ऑर्गन, और मादा जनन अंग में पूछा है नहीं है, तो वृषण नहीं है। अंडाशय, अंडवाहिनी, गर्भाशय, ये तीनों मेल के जनन अंग, फीमेल के जनन अंग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है, नर जनन अंग नहीं है। नहीं है, इसको काफ़ी बार आजकल ये क्वेश्चन घुमा के आते हैं जिसमें नहीं लगा होता है, पर अपन क्वेश्चन को पूरा ना पढ़ के ही आंसर देना चाहते हैं। तो उन क्वेश्चनों को काफ़ी अच्छे से पढ़िए। जैसे नर जनन अंग नहीं है, ए अंडवाहिनी, बी वृषण, सी शुक्राणु, डी शुक्राणु नली। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? नर जनन अंग नहीं है, ऑप्शन ए अंडवाहिनी। अंडे का निर्माण कहाँ होता है? अंडे का निर्माण फीमेल के अंदर होता है, और शुक्राणु किसके अंदर? मेल के अंदर। शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है। शुक्राणु जहाँ से जाएंगे, गति करेंगे, वो शुक्राणु नली कहलाती है। और अंडे का निर्माण
अंडाशय में होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ए, अंडवाहिनी इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। थैंक यू फ्रेंड्स। अब अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। ओके, थैंक यू।